आप सभी लोग, तो हम आपको अब रिंगटोन, अगर आपको किसी सिंपल तरीके से रिंगटोन लगानी है तो आज हम आपको रिंगटोन दिखाएंगे। पहले आप अपने फ़ोन को इस तरह टैप किए रहिए, एक जगह नीचे साइड ऐसे टैप किए रहिए। ओके ओके, कुछ देर ऐसे टैप किए रहिए। उसके बाद ये इस तरह वॉलपेपर आ जाएगा, विंडोज़ आ जाएगा, सेटिंग्स आ जाएगा। तो आपको वॉलपेपर्स पर जाना है, इस पर ऐसे जाना है, फिर इस पे चले जाना है। उसके बाद यहाँ पे लिखा होगा रिंगटोन्स, तो इसको दबाना है जहाँ पे बेल बनी रहेगी। हाँ, तो आप यहाँ पर ऐसे रिंगटोन लगा सकते हैं। ये एक रिंगटोन है, ऐसे ही रहेगा। ये अलार्म क्लॉक के लिए है, इसे आपको अलार्म क्लॉक लगाना है। यहाँ पर लिखा भी है, आप देख सकते हैं, ये है, आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर कई तरह के रिंगटोन है। कुछ लोग के फ़ोन में और एक्स्ट्रा होती है, ये इस तरह, ये इस तरह, ये लगा सकते हैं। भाई जो सुन लेगा इसको, अगर कोई कहेगा अरे मेरे फ़ोन में ये नहीं बज रहा, और अगर अपने कान के पास लगा दिया तो उसका ये हासिल होगा, कान में फिर यही बजेगा। ये भी लगा सकते हैं, ये भी लगा सकते हैं, ये भी लगा सकते हैं। कुछ लोगों के फ़ोन में ज़्यादा एक्स्ट्रा रिंगटोन्स रहती है, जैसे पोको को ऐसे कुछ रहता है। यहाँ पे ये देखिए चीप, बढ़िया रिंगटोन आपको अच्छी तरीके से आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं। अच्छी तरह की रिंगटोन्स यहाँ पे ये देखिए, आप देख सकते हैं अच्छी रिंगटोन्स हैं यहाँ पर। बस इतना ही बचेगा भाई, ये एक सेकंड के हैं। भाई ये रिंगटोन अच्छी है। गिटार, वाह भाई, वाह वाह वाह। मतलब इन सब रिंगटोन में कुछ अलग है। यहाँ पर जैसे देखिए, वाह भाई वाह, मजा आ गया। ये देख सकते हैं, और ये दूसरा
ये सिंपल रहेगा। बस ये खत्म हो गया। और ये देखिए भाई, भाई ये 1 मिनट की है पूरी। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलना। वाह वाह। चलो फिर आपको एक साथ भाई अगर आपको ये ऐसे टैप करके लग नहीं जाएगा इस तरह कि आप ऐसे कुछ टैप कर देंगे तो लग जाएगा, इस तरह नहीं लगेगा। यहाँ पे ये बगल में अप्लाई की दिख रहा है, अप्लाई हमने दबा दिया, रिंगटोन आ गया, टेक्स्ट मैसेज आ गया, नोटिफिकेशन आ गया, अलार्म आ गया। तो अगर आपको रिंगटोन जैसे फ़ोन आए आपके पास किसी का तो उस तरह बजे, मतलब जो आपको जो लगाना हो रिंगटोन उस तरह बजे। टेक्स्ट मैसेज के पास कुछ आप जो लगाना चाहें वो लगा सकते हैं, और नोटिफिकेशन पर भी आप जो अपना लगाना चाहें, और अलार्म पे भी आप जो लगाना चाहें तो ठीक है। और अगर नहीं लगाना तो भाई यहाँ नीचे कैंसिल है, इसको दबा दें। तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आपको इसी तरह अगर अमेजिंग वीडियोस चाहिए तो हमारे बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें और शेयर भी कर दें अपने दोस्तों।